कॉपीराइट साउंड इफेक्ट चाहिए तो इस रील को सेव कर लो, क्योंकि इस वेबसाइट के बारे में आपको कोई नहीं बताएगा। देखो, अगर आप कंटेंट बनाते हो सोशल मीडिया के लिए तो वीडियो में स्वाद के लिए साउंड इफेक्ट बहुत जरूरी है। तो इस वेबसाइट में मिलते हैं 30,000 से ज़्यादा साउंड इफेक्ट, वो भी फ्री में। तो आपको गूगल पे चले जाना है, यहाँ पे सर्च मारना है BBC साउंड इफेक्ट। यहाँ पे आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे जिन्हें आप अपने वीडियो में अपने हिसाब से चूज कर सकते हो। अगर आपको इस वेबसाइट का डायरेक्ट लिंक चाहिए तो इस वीडियो में कुछ भी कमेंट कर दो, आपको डायरेक्ट लिंक DM में आ जाएगा।